भाई भाई इतनी सारी बस जा रही है पर दो बस का एक साथ एक्सीडेंट होने वाला है। पर इतनी सारी गाड़ी में पता कैसे लगाया जाए कौन सी बस है? आओ देखते हैं। तो बताओ कब आएगी? लगता है यही है वो बस है, लेकिन उसे मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा। और 5 है, लेकिन उसे देखने से पहले तो देखा दोस्तों, यही थी ना पापड़ बनाने वाली गाड़ी।